students are the reason I laugh, smile and want to get up each morning. So hey kids, your English teacher wishes you all a very magical and wonderful morning. I am again here to welcome you all in this fun-loving program, English is Fun. In today's video, we will attempt some textual exercises given in your own Marigold book, as well as we'll learn how to write a leave application. So students, firstly we'll try to understand the textual exercises because as always, answers to aapko khud hi dene hain. Students, do you know why these exercises are given after every chapter? It is given to develop your creativity and thinking. आप इन एक्सरसाइजेस की हेल्प से धीरे-धीरे ऑलराउंडर बन जाते हो. So your first exercise is let's write. These are the two rooms of the house. Color them. Based on this activity, complete the paragraphs. अब students, आपको क्या करना है? यहाँ पे आपको two rooms दिए गए हैं. आपको अपने इन two rooms को अपने favorite color से color करना है. And then उसी के अकॉर्डिंग इन दोनों पैराग्राफ को कंप्लीट करना है. Next is using the pictures as clues, fill in the blanks. अब इन पिक्चर्स को देख के आपको क्लूज की हेल्प लेके इन्हें कंप्लीट करना है. Now next is find the right sentence. Read the pairs of sentences below. Fill in the blanks in the second sentence with the opposite of the word in red. अब आपको क्या करना है? जितने भी रेड वर्ड्स हैं, उनके ऑपोजिट नेम लिखने हैं. And the last exercise is change from singular to plural by adding es, ies and ves. So student, जिसके last में o लगा है, आपको उसके साथ es लगाना है. जिसके last में y लगा है, आपको y remove करके ies लगाना है. And जिसके last में f या फिर fe लगा है, आपको f remove करके वहाँ पे ves लगाना है. So in this way, you will get the plural form of the singular words. Students, now next we will learn how to write an application. Application? Ma'am, what is application? So students, application is a formal request. Application एक type की formal request होती है, जिसमें हम अपनी problems, needs and allowances के बारे में write करके किसी institution, authority या फिर organization में submit करते हैं. Students, the application we are going to learn today is about taking leave. ऐसा बहुत बार हुआ है ना, जब हमारे लिए कभी-कभी स्कूल आना impossible हो जाता है, या फिर हम स्कूल आने की सिचुएशन में नहीं रहते, तो ऐसे में हम डायरेक्ट स्कूल से घर तो स्टे नहीं कर सकते, हम ना तो कहीं जा सकते हैं, ना ही अपना कोई important work कर सकते हैं, तो ऐसे में हमें एक formal request write करनी पड़ती है, जिसकी help से हम leave ले सकते हैं. Students, do you know? एप्लीकेशन ना राइट करने के क्या क्या नुकसान हो जाते हैं? So, let me explain you this through a true story of my childhood. Students, when I was small, तब मेरी सिस्टर को चिकन पॉक्स हो गया था and वो स्कूल नहीं गई. तो मुझसे उसकी क्लास टीचर मिस सरिता ने कहा, Where is Priyam? Why she is not coming to school? तब मैंने कहा, Ma'am, she has chicken pox. तो मैम ने कहा, I don't want to listen anything. Give me application. अब आपकी बेचारी मैम, उन्हें तो application write करना ही नहीं आता था. After 6 days, जब मेरी sister ठीक हो गई, तो उसने जैसे ही class में enter किया, उसकी मैम ने कहा, Give me 30 rupees. 30 rupees? But why मैम? क्या मैम lunch नहीं लाई थी? या फिर आपकी sister ने कोई तोड़फोड़ कर दी थी? No way. 30 rupees was the charge of fine. Because one day 30 rupees was the charge of fine and one day without leave ke charges hote the 5 rupees. To agar aap one day without leave application jaoge, uske liye aapko 5 rupees dena padega. And meri sister to 6 days school hi nahi gayi thi. So 6 days into 5 rupees is equal to 30 rupees. Oh no ma'am, how sad. 30 rupees mein to 6 packets kurkure aa jate. Ma'am, 30 rupees mein 6 pencils bhi aa jati. That's why students, writing an application is very important. Usse humare absence ka reason pata chal jata hai. Students, now let us know how to write an application. Here is a sample. Write an application to your principal requesting him to grant you leave for 2 days as you are sick.
दैट मीन्स आपको क्या करना है, अपने प्रिंसिपल को एक एप्लीकेशन लिखना है एंड उसे रिक्वेस्ट करनी है कि वो आपको 2 डेज की लीव दे दे, दैट मीन्स हॉलीडे दे दे, बिकॉज जब आप बीमार रहोगे तो आप स्कूल कैसे जा पाओगे, आपको रिकवर होने के लिए 2 डेज तो लग ही जाएंगे ना। सो स्टूडेंट फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट डाउन द डेट, फॉर सपोज आपकी तबीयत 3 अक्टूबर को खराब हो गई है तो आप सबसे पहले ऊपर डेट लिखोगे एंड वो भी इस तरह से, जैसे मान लो कि आज 3 अक्टूबर है इसलिए मुझे एप्लीकेशन लिखना है, अब मैं आज की डेट डालूंगी 3 अक्टूबर 2020 एंड देन फिर आपको क्या करना है, द प्रिंसिपल लिखना है, और बिकॉज आप एप्लीकेशन तो प्रिंसिपल को ही लिख रहे हो इसलिए हम डेट के बाद द प्रिंसिपल राइट करेंगे। नाउ टेल मी व्हाट इज द नेम ऑफ योर स्कूल, यस द नेम ऑफ योर स्कूल इज रेडियंट सेंट्रल चिल्ड्रन अकेडमी। अब आपको अपने स्कूल का नेम लिखना है, आफ्टर दैट आपको उसकी लोकेशन भी राइट करनी है कि आपका स्कूल किस प्लेस पे है। सो आवर स्कूल इज लोकेटेड इन जलालपुर अम्बेडकर नगर। नेक्स्ट इज सब्जेक्ट, अब यहाँ सब्जेक्ट का मतलब हिंदी इंग्लिश मैथ सीबीएस नहीं है, यहाँ सब्जेक्ट का मतलब है रीजन। यहाँ आपको ये लिखना है कि आप एप्लीकेशन क्यों राइट कर रहे हो, तो आप एप्लीकेशन लीव लिखने के लिए राइट कर रहे हो। नाउ टेल मी आप अपने स्कूल प्रिंसिपल को क्या बुलाते हो, यस वेरी गुड सर, सो हियर वी विल राइट सर, एंड याद रखना सर के बाद कॉमा जरूर लगेगा। और मेरे कुछ स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन रहता है, मैम क्या हम नेक्स्ट पेज पे जा सकते हैं, ऑफ कोर्स स्टूडेंट्स आप जा सकते हो, लेट अस रीड हियर, आई वॉन्ट टू से दैट आई हैव बीन सफरिंग फ्रॉम फीवर। अब यहाँ पे ये कहा गया है कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुझे फीवर हुआ है, एज इन द क्वेश्चन इट वॉज रिटन एज यू आर सिक, अगर आपको फीवर है तो आप लिखोगे आई एम बीन सफरिंग फ्रॉम फीवर, और अगर आपको स्टमक एक है तो आप लिख सकते हो आई हैव बीन सफरिंग फ्रॉम स्टमक एक, अगर आपको हेडेक है देन यू कैन राइट आई हैव बीन सफरिंग फ्रॉम हेडेक, बिकॉज सिक का मतलब होता है बीमार होना, तो जरूरी नहीं है ना कि सबको फीवर ही हो। नेक्स्ट इज आई एम अनेबल टू कम टू स्कूल, दैट मीन्स मैं स्कूल नहीं आ सकता, प्लीज ग्रांट मी लीव फॉर 2 डेज। अब 2 डेज की आपको लीव तो चाहिए, इज दैट फ्रॉम 3rd October 2020 to 4th October 2020। अब आपको 2 डेज के लिए चाहिए, एक आज के लिए और एक कल के लिए, तो आज की डेट हमने क्या लिखी है 3rd October एंड कल की डेट हम लिखेंगे 4th October, तो 3rd and 4th October मिला के हुए 2 डेज। सो दिस इज द कंटेंट वी राइट इन बिटवीन द एप्लीकेशन एंड लास्ट में जब आपको सर लीव ग्रांट कर देंगे तो आपके ऐसे ही याद होंगे, नहीं ना, we have to say thanking you, so after that we will write thanking you and then we will write yours faithfully हम सर को ट्रस्ट दिलाने के लिए राइट करते हैं and then you have to write your name then your class and your application is complete, write an application to your principal requesting him to grant you leave for 1 day as you have an urgent piece of work। अब स्टूडेंट्स आपको अपने प्रिंसिपल को इसलिए एप्लीकेशन लिखना है क्योंकि आपको बहुत ही अर्जेंट वर्क है, अब चाहे वो कहीं पे भी हो, चाहे वो होम में हो चाहे वो होम के बाहर। लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस फॉर्मेट, फॉर सपोज मुझे 14 अक्टूबर को बहुत ही अर्जेंट वर्क है, सो आई विल राइट द डेट ऑफ द प्रेजेंट टाइम। अब मान लो कि आज 14 अक्टूबर है तो मैं लिखूंगी 14 अक्टूबर 2020, द प्रिंसिपल रेडियंट सेंट्रल चिल्ड्रन अकेडमी जलालपुर अम्बेडकर नगर, सब्जेक्ट एप्लीकेशन फॉर लीव, आई वॉन्ट टू से दैट आई हैव एन अर्जेंट पीस ऑफ वर्क एट होम, आई एम अनेबल टू कम टू स्कूल, प्लीज ग्रांट मी लीव फॉर 1 डे, इज दैट ऑन 14th October 2020, थैंकिंग यू योर्स फेथफुली कायरा, सेकेंड डे। अब जरूरी तो नहीं है ना कि आपका नाम कायरा ही हो, सो यू हैव टू मेंशन योर नेम एंड क्लास, दैट्स इट फॉर टुडे किड्स, आई होप you have enjoyed today's video, so never take a leave without writing an application, otherwise aapko absent mark kar diya jayega, ab baki ki information main aapko apne next video mein dungi, till then thanks for watching, bye bye।